अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ फरीदा इकबाल और आप देख रहे हैं इंडियन देसी किचन। आज हम बताएंगे आपको सूखी खांसी और बलगमी खांसी, कफ वाली खांसी जो होती है उसका नुस्खा। अगर ये नुस्खा आपको पसंद आए तो हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि हमारी नई वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुँचे। अब हम आपको बताते हैं कि नुस्खा किस तरह से इस्तेमाल किया जाता है, किस तरह से बनता है और किन किन लोगों के लिए है ये। तो ये जिन लोगों को सूखी खांसी होती है वो बहुत परेशान रहते हैं सूखी खांसी से, उनको बहुत ज़्यादा गले में भी परेशानी होती है खांसते वक्त, तो ये उन लोगों के लिए भी है। और जिनको कफ वाली खांसी होती है, खांसते वक्त उनको बलगम आता है बहुत, ये उन लोगों के लिए भी है। तो ये एक ही चीज़ है, काली मिर्च है। काली मिर्च का इस्तेमाल करना है हमें इसमें, लेकिन ये दोनों खांसी के लिए इस्तेमाल की जाएगी, लेकिन दोनों अलग अलग तरीके से की जाएगी। तो इसलिए आप हमारी पूरी वीडियो देखना, पूरी वीडियो देखेंगे आपको तभी पता चलेगा कि दोनों खांसी में किस तरह से इस्तेमाल की जाती है। तो ये काली मिर्च मसालों में भी काम आती है, मसालों का जायका बढ़ाती है, और दूसरा ये हमारे नुस्खों में भी काम आती है। तो ये तो आज तो मैं आपको सिर्फ खांसी के बारे में बताऊंगी कि खांसी में किस किस तरह से काम आती है, सूखी खांसी में और बलगमी खांसी में। लेकिन इसके और भी बहुत सारे फ़ायदे हैं जो मैं अगली वीडियो में बताऊँगी, और वीडियो लेकर आऊँगी आपको, तो आप इसको ध्यान से देखिए। इसे जो इस्तेमाल करना है आपको, जैसा मैं बताऊंगी उसी तरह से इस्तेमाल करेंगे तभी आपको फ़ायदा होगा, और अगर आप ऐसे इस्तेमाल नहीं करेंगे तो आपको फ़ायदा नहीं होगा। तो इसलिए ध्यान से देखिए इसको। और नुस्खा कोई बनाना भारी बात नहीं है, इसका बहुत आसानी से बन जाता है, कोई भी बना लेगा, घर में छोटा भी और बड़ा भी कोई बना सकता है। इसको हम बच्चों को भी दे सकते हैं। ये नुकसान वाली चीज़ तो होती नहीं है, तो ये मसाले होते हैं नुकसान नहीं देते हैं, और फ़ायदा देंगे तो इसे बच्चों को भी दे सकते हैं और बड़ों को भी दे सकते हैं। ये जो काली मिर्च है ये हमें अगर बड़ों को देनी है तो 6 से 7 देनी है, और अगर बच्चे को देनी है तो हम उसको 3 इस्तेमाल करेंगे। 3 काली मिर्च होनी चाहिए, बड़े के लिए 6-7 और बच्चे के लिए 3। मतलब ज़्यादा छोटा बच्चा ना हो, आप 6-7 साल से ऊपर के बच्चे को दे सकते हैं। ये इसी फ़ायदा ही करेगी, नुकसान नहीं होगा इंशाल्लाह इससे। तो हम आपको बताते हैं नुस्खा किस तरह से बनेगा। तो देखिए मेरे हाथ में ज़्यादा आ रही हैं थोड़ी सी, लेकिन आपको बताया है मैंने कि 6 से 7 लेनी है बड़े के लिए, और इनको हमें एक चकले पर रखकर इन्हें कूटना है, पीसना नहीं है, इन्हें कूटना है। तो मैं आपको बताती हूँ किस तरह से कूटना है। देखिए हमने ये ले ली है, 7 लेनी है, 6 से 7, इतना ध्यान रखना है। मेरे हाथ में थोड़ी ज़्यादा है, इससे कोई ध्यान मत दीजिए इस बात पर। इतना लेना है, बच्चों के लिए 3 और बड़ों के लिए 6 से 7। और इसे किस तरह से लेना है यही बताऊंगी मैं। तो देखिए अभी से हम कूट लेंगे। कूटने के बाद में इसे बस इसके टुकड़े हो जाने हैं, 2-2, 3-3 टुकड़े हो जाने, बस पीसे नहीं इसको। सबसे पहले मैं बताऊंगी आपको बलगमी खांसी वालों के लिए। तो ये जिनको बलगमी खांसी होती है तो उनको ये मिर्च देखिए हमने कूट ली है, उनको ये मिर्च ऐसे ही चूसनी है। इसे इन मिर्च को हमने ले लिया, इन मिर्च को डालना है अपने मुंह में। जिनको बलगमी खांसी है ना तो उनके लिए ये है, ये मुंह में डाल लीजिए खाने के 1 घंटा बाद में, और इसे चूसते रहिए, इसे चूसते चूसते ये धीरे धीरे आपके मुंह में घुल जाएगी। मतलब इसे बाद में अंदर खा लेना है धीरे धीरे जिनको बलगमी खांसी है। और उसके बाद में 1 घंटे बाद गर्म पानी पीना है आपको। अब मैं आपको बताती हूँ जिनको सूखी खांसी होती है उनके लिए। तो ये हमने थोड़ा सा घी डाल लिया है, इसमें देसी घी है ये। अब हमने जो इतनी 6-7 मिर्च लेनी है वो इसमें डाल लेनी है, और इन्हें कम से कम 1-1.5 मिनट इनको तलना है अच्छी तरह से, ताकि ये घी को पी लें अच्छी तरह से। इतना ध्यान रखना है कि घी को ये पी लें। तो जिनको सूखी खांसी है ये उनके लिए है, ये ध्यान रखना है कि किसके लिए कैसे बता रही हूँ मैं। तो ये सूखी खांसी वाले के लिए है, और जो मैंने पहले बताया है वो बलगमी खांसी वालों के लिए है। तो इसको अब हम 1 से 1.5 मिनट तल लेंगे। ये हमने तल लिया है इसको। अब हम इसको निकाल लेंगे घी से बाहर। अब इन्होंने काली मिर्च ने इसने घी पी लिया है। अब इसको हमें मुंह में डाल लेना है जिनको सूखी खांसी है। सूखी खांसी वालों के लिए मैं बार बार बता रही हूँ आपको। और इसे भी खाने से 1 घंटा बाद में लेना है इसको। रात को खाने से 1 घंटा बाद में लीजिए, और उसके 1 घंटा बाद आप गर्म पानी पीजिए। ये आपका नुस्खा तैयार हो गया। और आप
आपको ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करेगा ये नुस्खा। इंशाल्लाह आपको बहुत ही आपकी खांसी फ़ौरन ठीक हो जाएगी, मतलब पहले दिन से आराम मिलना शुरू हो जाएगा, इतना यकीन से बोल रही हूँ मैं। और आप इसे 2-3 दिन ले लीजिए, आपकी खांसी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी इंशाल्लाह। तो मैंने आपको शुरू से सही बात बताई है किस तरह से किसको कैसे लेनी है। और थोड़ी खट्टी चीज़ों का परहेज़ कीजिए और चावल का, तो फिर आपकी खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। तो अगर ये नुस्खा आपको पसंद आए तो हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें हमारे, और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि हमारी वीडियो आपको कैसी लगी। अगली वीडियो में फिर मिलते हैं कुछ नया लेकर। अल्लाह हाफ़िज़।